बच्चों को लेकर आए हैं जल्लो पार्क में और से इतने जालिम लोग हैं इनों के मालिक, ठीक है, इनको खिलाते नहीं है कुछ भी। इस बेचारे को भूख लगी है, मैं आप इसको ये देखें बच्चे को गिरा दिया, वो देखें बच्चा रो रहा है, ये देखो चल नहीं रहा, चल नहीं रहा। पैसे लेने की भरी है इनको, लेकिन इनको चारा तक नहीं खिलाते ये लोग। जल्लो पार्क आते हैं, बड़ी मेहरबानी इनका जरा ध्यान करें, बच्चों को चोटें लग जाती हैं, इनको बस पैसे खाने की परी है, किसी गरीब को कुछ खिलाते नहीं है। बच्चे देखें गिर रहे हैं।